हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। आज मैं जिस प्रोडक्ट का रिव्यू करने जा रहा हूं वह फेब्रिक्स प्लस AF ओरल ड्रॉप्स है। इंडोको रेमेडीज़ लिमिटेड के द्वारा इसे बनाया जाता है। फ्रेंड्स, रिव्यू को करूं कंटिन्यू, इसके पहले करूंगा आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक आ जाएँ और आप मेरा कोई भी वीडियो को मिस ना करें। वीडियो को पूरा देखें, स्किप करके ना देखें, अधूरी जानकारी आपके लिए हानिकारक हो सकती है। आइए देखते हैं फेब्रिक्स प्लस AF ओरल ड्रॉप्स के कंपोजिशन के बारे में। तो इसमें क्लोरफेनामाइन मेलेट 2 mg पर ml और फेनिलएफ्रिन 5 mg पर ml की मात्रा में उपलब्ध होता है। इस मेडिसिन का इस्तेमाल कॉमन कोल्ड के सिम्टम्स को दूर करने के लिए किया जाता है। मेडिसिन के अगर प्राइस की बात की जाए तो 15 ml का एक बॉटल 60 रुपीज़ का मार्केट में उपलब्ध होता है। इसे डिफरेंट फार्मा ऐप जैसे 1 mg या नेटमेट्स के द्वारा कुछ कम कीमत पर भी प्राप्त किया जा सकता है। फ्रेंड्स, मेडिसिन का प्राइस परचेस करते समय आप ज़रूर चेक करें क्योंकि कंपनी समय समय पर मेडिसिन के प्राइस को रिवाइज करते रहती है। आइए देखते हैं इसके ऐसे कौन कौन से वैकल्पिक ब्रांड्स हैं जो आप इस मेडिसिन के न मिलने की स्थिति पर भी परचेस कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैक्स्ट्रा ओरल ड्रॉप जिसे जुवेंटस हेल्थ केयर लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, कॉर्मिनिक ड्रॉप जिसे बेनबेरी लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, टीमिनिक ओरल ड्रॉप जिसे ग्लेक्सोस्मिथक्लाइन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, बिक्रियल एफ ड्रॉप जिसे एलेम्बिक फार्मास्यूटिकल लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है और फ्लू कोल्ड ड्रॉप जिसे वालिस फार्मास्यूटिकल लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। तो ये कुछ ऐसे सब्स्टिट्यूट ब्रांड्स हैं जो आप इस मेडिसिन के न मिलने की स्थिति पर भी परचेस कर सकते हैं। आइए देखते हैं इसके प्रमुख इस्तेमाल के बारे में। तो फ्रेंड्स, फेब्रिक्स प्लस ओरल ड्रॉप के प्रमुख इस्तेमाल जुकाम के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। यह वाटरी आइज, रनिंग नोज, स्नीजिंग और इचिंग के लक्षणों को दूर करता है। इससे कॉमन साइड इफेक्ट की अगर बात की जाए तो मिचली का आना, उल्टी का आना, सिर दर्द का होना और नींद का आना इत्यादि इसके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट हैं। इस मेडिसिन को डॉक्टर के द्वारा निर्धारित खुराक और अवधि के अनुसार इसका इस्तेमाल करना चाहिए। इस्तेमाल करने के पहले एक्सपायरी डेट को चेक कर लेना चाहिए, लेवल की जाँच करना चाहिए। इसके ड्रॉपर से ही आपको बच्चों को जितना आवश्यक खुराक हो देना चाहिए और भोजन को या बिना भोजन के भी इस मेडिसिन को दिया जा सकता है, लेकिन इसे एक निश्चित समय पर देना अधिक उपयोगी पाया गया है। इस मेडिसिन को देखते हैं काम कैसे करती है। तो फ्रेंड्स, यह मेडिसिन दो मेडिसिन का कॉम्बिनेशन होता है। क्लोरफेनामाइन मेलेट जो सारे एलर्जिक लक्षणों को आप दूर कर देती है और नेजल डिकंजेस्टेंट के रूप में फेनिलएफ्रिन काम करता है जो बंद नाक की समस्या से आपको राहत दिलाता है। फ्रेंड्स, फेब्रिक्स प्लस AF ओरल ड्रॉप्स का इस्तेमाल जुकाम और फ्लू के सारे लक्षणों को दूर करने के लिए जैसे आंख से पानी का बहना, नाक बहना, छींकना और नाक या गले में खुजली से राहत दिलाने में आपको मदद करता है। डॉक्टर के द्वारा निर्धारित खुराक और अवधि के अनुसार ही आपको मेडिसिन का इस्तेमाल करना चाहिए। मेडिसिन के इस्तेमाल करने से आपको नींद आ सकती है या चक्कर आ सकता है, अतः गाड़ी चलाने या कोई भी ऐसा काम नहीं करना चाहिए जिसमें दिमाग की एकाग्रता की ज़रूरत पड़ती हो। इस मेडिसिन का इस्तेमाल करने के दौरान शराब को सेवन नहीं करना चाहिए, अन्यथा आपके साइड इफ़ेक्ट बढ़ सकते हैं। यदि आप गर्भवती हैं या गर्भधारण की योजना बना रहे हैं या स्तनपान कराते हैं तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में आपको सूचित करना चाहिए। फ्रेंड्स, ये था एक छोटा सा रिव्यू मेडिसिन फेब्रिक्स के ऊपर। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरा यह वीडियो किसी भी तरह से मेडिसिन का या डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन का सब्स्टिट्यूट नहीं है, अतः सिर्फ वीडियो के आधार पर मेडिसिन का इस्तेमाल ना करें। डॉक्टर से मिलें, संपर्क करें, उसके प्रिस्क्रिप्शन के आधार पर ही मेडिसिन का इस्तेमाल करें। फ्रेंड्स, अगर आपके कुछ एक्सपीरियंसेस इस वीडियो को लेकर हैं या इस मेडिसिन को लेकर हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन पर उन्हें ज़रूर शेयर करें, मुझे जानकर खुशी होगी। किसी अन्य अच्छे टॉपिक के साथ बहुत जल्दी आप तक फिर उपस्थित होता हूँ। तब तक के लिए गुड बाय, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।